दोस्तों अगर आपके आईफोन में आप कीबोर्ड रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, जैसे कि अगर आप कुछ भी टाइप करते हो तो कुछ अलग टाइप हो जाता है, या फिर कुछ लेटर्स आप टाइप करने की या सिलेक्ट करने की कोशिश करते हो तो वो लेटर सिलेक्ट नहीं हो पाते, ऐसे ही बहुत सारे इश्यूज है। तो ये आप फिक्स कैसे कर सकते हो, इसके कुछ तरीके मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वैसे अगर आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले सिचुएशन पे ध्यान देंगे जहाँ पे ये एक्चुअली एक प्रॉब्लम नहीं है कीबोर्ड को रिलेटेड। बहुत सारे लोग ये ऑप्शन ऑन रखने के बाद भूल जाते हैं और फिर उन्हें लगता है कि कोई प्रॉब्लम होगा कीबोर्ड के अंदर। अब अगर आप मैसेज एप्लीकेशन यूज़ करते हो या फिर व्हाट्सएप यूज़ करते हो मैसेजिंग टाइप करने के लिए कुछ भी, अब यहाँ पे अगर आप कुछ भी टाइप कर रहे हो, लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मुझे हाउ आर यू लिखना है तो मैं, आप देख सकते हो मैंने डब्ल्यू यूज़ किया था, स्पेलिंग चेंज हो गया है। आर के लिए मैं डबल ई यूज़ करूँगा, अपने आप ऑटो करेक्ट हो चुका है, और यू के लिए भी मैं डबल यू करता हूँ तो यहाँ पे इसने ये प्रॉब्लम दिखा दिया है। ठीक है, अब बहुत सारे सिचुएशंस में ये ऑटो करेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे अगर आप भी यही चीज़ फेस कर रहे हो तो आपने ऑटो करेक्ट ऑन रखा है कि आप जो भी टाइप कर रहे हो वहाँ पे कोई दूसरा वर्ड आ रहा है, तो ये चीज़ ना हो उसके लिए आपको आपके आईफोन के अंदर ऑटो करेक्ट वाला ऑप्शन ऑफ करना है। तो उसके लिए जाना है सेटिंग्स ऑप्शन के अंदर। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे आइए, जनरल ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे डेट एंड टाइम के नीचे आपको देखिए कीबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा, सिलेक्ट कर लीजिए। बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे कीबोर्ड रिलेटेड, बट यहाँ पे ऑल कीबोर्ड्स के नीचे पहला ही ऑप्शन ऑटो करेक्शन का है। तो ऑटो करेक्शन का टॉगल ऑन रहेगा तो उसके ऊपर टैप कीजिए, ग्रे जब हो जाएगा तो वो ऑफ हो चुका है। इसके बाद में एक और चीज़, ऑटो करेक्शन वाला ऑप्शन बहुत सारे लोगों के आईफोन में ऑल कीबोर्ड के नीचे नहीं होगा। यहाँ पे जब नीचे आओगे तो इंग्लिश वाला ऑप्शन दिख रहा है, ऑटो कैपिटलाइजेशन उसके ऊपर हो सकता है या फिर इंग्लिश वाले ऑप्शन में हो जाएगा। तो आप चेक कर लीजिए आपके कीबोर्ड सेटिंग्स में ऑटो करेक्शन वाला ऑप्शन कहाँ पे है, और वो ऑप्शन ऑन होगा तो उस टॉगल को जो है बंद कर दीजिए। उसके बाद में चेक स्पेलिंग वाला टॉगल ऑन होगा तो उसे भी आप बंद कर सकते हो। उसके बाद में प्रिडिक्टिव वाला ऑप्शन है वो भी ऑन होगा तो वो भी आप बंद कर सकते हो ताकि कुछ भी प्रेडिक्ट ना कर सके। इसके बाद में आपको जाके कुछ भी टाइप करना है, जो भी स्पेलिंग आप यूज़ कर रहे हो नो मैटर व्हाट, वो यहाँ पे वही स्पेलिंग यहाँ पे रखने वाला है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं कुछ भी टाइप कर रहा हूँ तो वही स्पेलिंग है यहाँ पे रख रहा है। तो ऑटो करेक्शन ऑन था तो ऑफ कर दीजिए। अब दोस्तों आते हैं सेकंड चीज़ के ऊपर जहाँ पे आपका कीबोर्ड प्रॉपर्ली काम नहीं कर रहा है। तो लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैं नोट्स एप्लीकेशन अभी यूज़ करूँ और यहाँ पे कुछ भी टाइप में अगर कर रहा हूँ, कुछ भी आप लिख रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, कीबोर्ड सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, कुछ एरर आ रहा है, प्रॉपर्ली टाइप ही नहीं हो रहा है, कुछ लेटर्स यहाँ पे डिटेक्ट ही नहीं हो पा रहे, तो ऐसे सिचुएशन में सबसे पहली चीज़ आप कर सकते हो कि आपके आईफोन को आपको कर लेना है रीस्टार्ट। अब अगर आप फेस आईडी वाला आईफोन यूज़ कर रहे हो तो आपको वॉल्यूम अप वाला बटन एंड पावर बटन साथ में प्रेस करना है, तो पावर ऑफ वाला पेज आ जाएगा। फ़ोन को ऑफ कर दीजिए, दोबारा से ऑन कीजिए और उसके बाद में आपका प्रॉब्लम सॉल्व होना चाहिए। अब बहुत सारे सिचुएशंस में रीस्टार्ट करने के बाद जो है कीबोर्ड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद आप जो है कीबोर्ड पूरी तरीके से चला के देख सकते हो इस बार ये प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं। अब अगर कीबोर्ड काम कर रहा है, कीबोर्ड का इशू जो है वो सॉल्व हो गया है, पहले जो था रिस्टार्ट करने के बाद ये सॉल्व हो गया है, तो आएगा नेक्स्ट वाला सिचुएशन जिसमें अगर आप कुछ स्पेसिफिक अल्फ़ाबेट सिलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो तो वो अल्फ़ाबेट सिलेक्ट नहीं हो पा रहा है। लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे एच टाइप कर रहा हूँ तो एच आ रहा है, जे टाइप कर रहा हूँ तो वो भी आ रहा है, बट हो सकता है आपके फ़ोन में आप कोई स्पेसिफिक अल्फ़ाबेट टाइप करने की कोशिश कर रहे हो बट वहाँ पे टाइप नहीं हो रहा है, तो उस स्पेसिफिक एरिया में टच का प्रॉब्लम हो सकता है। तो वो आप कैसे डिटेक्ट कर सकते हो, जब आप नोट्स एप्लीकेशन ओपन करोगे तो जहाँ पे वो मार्कर एंड सर्कल वाला ऑप्शन है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। फर्स्ट वाला मार्कर सिलेक्ट कीजिए, बड़ी साइज सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद में जहाँ पे कीबोर्ड वाला सेक्शन बॉटम में यहाँ पे आता है नीचे, वहाँ पे आपको ड्रॉ करके देखना है और जहाँ पे वो स्पेसिफिक अल्फ़ाबेट होगा, जहाँ पे एच और जे है, अगर वो टाइप नहीं हो रहा है, कोई दूसरा अल्फ़ाबेट है, तो अगर वहाँ पे स्पेसिफिकली टच का प्रॉब्लम होगा तो वो जगह ड्राइंग में जो है यहाँ पे स्किप हो जाएगी, तो बाकी जगह पे जो है ड्राइंग हो जाएगा और उस स्पेसिफिक पार्ट में जो है ड्राइंग नहीं होगा। तो ये चीज़ करके आप चेक कर सकते हो कि टच का प्रॉब्लम है या नहीं, और अगर टच का प्रॉब्लम निकलता है तो आप एप्पल केयर को जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हो या फिर आपके नज़दीकी एप्पल स्टोर होगा तो वहाँ पे जाके आप आपके फ़ोन का टच जो है चेक करा सकते हो और प्रॉब्लम वहाँ से आप सॉल्व करा सकते हो। अब दोस्तों सारी चीज़ें हमने जो है यहाँ पे करके देख ली, बट अभी भी अगर आपके कीबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम है, टाइपिंग में कुछ एरर आ रहा है, तो अब लास्ट वाली चीज़ आप फॉलो कर सकते हो, वो है कि आपको चेक करना है कि आपके आईफोन में कोई अपडेट आया है या नहीं। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स ऑप्शन के अंदर। सेटिंग्स में जाने के बाद अपडेट अगर आया होगा सॉफ्टवेयर का तो आपको ऊपर ही यहाँ पे एप्पल आईडी के नीचे शो करेगा। अगर वहाँ पे नहीं दिखता है तो जनरल ऑप्शन में जाना है और उसके बाद में सॉफ्टवेयर अपडेट में जाइए और कोई अपडेट आया होगा तो इस तरीके से यहाँ पे आपको शो करेगा। तो अपडेट को जो है आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद में चेक कर लेना है कि आपका कीबोर्ड इस बार प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं। अगर काम कर रहा होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम फेस हो रहा है तो आपको स्टोर में जाके आपका आईफोन चेक कराना होगा, वहाँ से वो आपको जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करा के दे देंगे। तो बस यही कुछ चीज़ें हैं जो आईफोन में जो है कीबोर्ड रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आप कर सकते हो। वैसे ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है लाइक कीजिए और जाने से पहले सब्सक्राइब भी जरूर कर देना, और आईफोन रिलेटेड आपको अगर कुछ वीडियोज़ देखने होंगे तो यहाँ पे या फिर यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।